अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आप लोगों के। उम्मीद है आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। आज हमारे साथ बैठे हुए हैं हसन नरेजो साहब। हसन नरेजो साहब कौन है, इनका आज डिटेल इंटरव्यू करेंगे और आपको बताएंगे भी। तो बेसिकली स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, आज का इंटरव्यू स्टार्ट करते हैं हसन साहब के साथ। अस्सलाम वालेकुम हसन साहब, क्या हाल चाल है आपके। वालेकुम अस्सलाम। दुआ आप सुनाएं, ठीक है। अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आप सुनाए क्या हाल चाल दुआ है। है, सब खैरियत है। अच्छा, आप लोगों को बताता चलूँ, हसन साहब का अपना एक यूट्यूब चैनल है और तकरीबन उस पर 4 लाख तकरीबन 29,000 जो है उस पर सब्सक्राइबर हैं। और व्यूज़ की तो आप बात करें ना, तो व्यूज़ की अगर आप देखना चाहें तो वो तकरीबन मेरे ख्याल में 109 मिलियन। 109 मिलियन तकरीबन 109 मिलियन जो इनके व्यूज़ आ चुके हैं चैनल पे। और इनकी काफ़ी सारी वीडियोस जो हैं वो वायरल हो चुकी हैं। और इनका चैनल की जो कैटेगरी है बेसिकली वो नारेजो गोट फार्म है, जिसमें ये गोट से रिलेटेड जो है वो वीडियोस बनाते हैं। और डिफरेंट जो फार्मर्स हैं हमारे पाकिस्तान में, सिंध में ख़ास तौर पे, तो उस पे वीडियोस बना रहे हैं। तो इनसे आज थोड़ी सी डिस्कस करेंगे इनकी ज़िंदगी के बारे में और क्या कर रहे हैं आजकल, ये क्या मसरूफियात हैं और चैनल का किस तरह इन्होंने कराया, जो क्या इनकी टेक्निक्स थी, उस बारे में बात करते हैं। तो हसन भाई, क्या इरादा था आपका, आपने कुछ सोचा था, समझा था क्या कि किस तरह स्टार्ट किया था। बेसिकली मुझे थोड़ा लाइफ स्टॉक और इस डिपार्टमेंट की तरफ शौक़ था और मेरी काफ़ी इसमें रुझान था इस फील्ड की तरफ। सही तो सही। वैसे तो मैं कतर एयरवेज़ में हूँ और अच्छा, माशाल्लाह अभी भी सर्विस है मेरी कतर एयरवेज़ के अंदर, कराची एयरपोर्ट पे। कराची एयरपोर्ट पे आप कराची हैं। एयरपोर्ट पे, जी। अच्छा, कराची एयरपोर्ट पे अभी ये सर्विसेज दे रहे हैं, उसके बावजूद भी अपनी मसरूफियात से वक्त निकाल के अपना शौक़ जो इनका खासतौर पे लाइफ स्टॉक से रिलेटेड और उसमें अपना ये टाइम दे रहे हैं। तो तकरीबन कितना अर्सा हो गया आपको चैनल पे। रिसेंटली 2 इयर्स हुए हैं, 2 साल हुए 2 हैं। साल हो गए हैं। हाँ, तो 2 साल पहले मैंने एक चैनल क्रिएट किया नारेजो गोट फार्म के नाम से। थोड़ा सा लाउड बोलिएगा ताकि हमारी क्लियर मैंने आए। 2 साल पहले नारेजो गोट फार्म के नाम से एक चैनल क्रिएट ठीक किया है। यूट्यूब पे। उस पे मैंने डिफरेंट किस्म की गोट ब्रीड्स जो थी वो पाकिस्तान के अंदर जो पाई जाती हैं, सही वो सही। उसको प्रमोट करने की कोशिश की, जो कि मेरी तो नहीं थी, दूसरे लोगों की थी। लेकिन मैं अपने चैनल के तवस्सुल से लोगों तक उसकी इन्फॉर्मेशन देता रहा, उन ब्रीड्स के बारे में बताता रहा, उनकी जितनी भी जीन्स वगैरह थी, उनका जो एरिया था, कहाँ से बिलोंग करती थी और कौन कौन से ब्रीडर्स के पास थी और कैसे एटमॉस्फेयर में या कैसे टेम्परेचर के अंदर वो सर्वाइव कर सकती हैं, या उनका जो किडिंग रेशो था या जो मिल्किंग रेशो था, या मीट के हिसाब से जो लोग फार्मिंग करना चाहते हैं या मिल्क के हिसाब से फार्मिंग करना चाहते हैं। डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर गोट से रिलेटेड मैंने वीडियोस बनाई और अपने चैनल पे लगाई। तो इस फील्ड में जब मैंने वीडियोस बनाई थी तब लोगों के पास इतनी नॉलेज नहीं थी, ब्रीड सिलेक्शन लोग नहीं कर सकते थे, या वेट कॉन्सेप्ट या मिल्क कॉन्सेप्ट पे लोग अपनी गोट्स नहीं सही तरह से केयर कर सकते थे, या मिल्किंग रेशो बढ़ाना था, या उनको मीट की जैसे फार्मिंग के हिसाब से मीट का जो उसमें था एवरेज बढ़ाना चाहते थे। तो मेरी वीडियो से काफ़ी लोगों को फ़ायदा हुआ और काफ़ी लोगों ने ये गोट फार्मिंग का जो शौक़ है उसकी तरफ तवज्जो दी। और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अभी मेरे 4,29,000 4,29,000 सब्सक्राइबर्स हैं और पूरी वर्ल्ड में मेरे सब्सक्राइबर्स हैं और 109 मिलियन के करीब मेरे व्यूज़ हैं। आप लोगों ने देखा कि इतनी डिटेल, इतने 2 साल के अरसे में इतनी इन्होंने वायरल की हैं वीडियो। सबसे ज़्यादा जो वायरल वीडियो हुई है वो कितने व्यूज़ पे है। सर मेरी सबसे ज़्यादा जो वीडियो वायरल हुई है लास्ट ईयर मैंने बनाई थी, जिस पे 25 मिलियन 25 मिलियन व्यूज़ आए। जी बिल्कुल। हम हमारे यहाँ पे 2500 क्रॉस नहीं होते, असद भाई के 25 मिलियन है। तो आज इनसे पूछेंगे क्या ऐसी टेक्निक से वो जो यूज़ करते हैं जिसकी वजह से इनकी वीडियो वायरल होती हैं। 25 मिलियन, 10 मिलियन, 17 मिलियन, 17 मिलियन, 19 मिलियन तो इनके लिए बस की बात ही नहीं है ना कुछ। मतलब बाएं हाथ का खेल है इनका। तो क्या टेक्निक यूज़ करते हैं, क्या होती है, किस तरह वायरल करते हैं, हमें भी थोड़ा सा बताएं, हमारी ऑडियंस को भी थोड़ा सा बताएं। असल में मेरे कोई ऐसा ख़ास उसमें वीडियो में मकसद नहीं था, ना कोई डांसिंग वगैरह थी, ना कोई उसमें फेमस पर्सनैलिटी थी, ना कोई उसमें ऐसी लोकेशन थी, ना कोई ऐसी ख़ास चीज़ थी, ना कोई ऐसी फेमस चीज़ थी या जिससे आप लोग को कोई एंटरटेनमेंट मिले या कोई कॉमेडी थी, कोई इस तरह की चीज़ नहीं थी। सिंपल वीडियो में मैं टू द टॉपिक मैं बात करता हूँ और उसमें गोट्स थी और गोट का ओनर था, उससे रिलेटेड मैं उनसे क्वेश्चनिंग करता था और वो मुझे आंसर्स देते थे। और उससे फ़ायदा ये होता था कि जिसको नॉलेज नहीं होती थी गोट्स के हवाले से, वो उन तक नॉलेज मैंने पहुंचाई और माशाल्लाह
अभी पाकिस्तान में सबसे बड़ा जो चैनल भी है इसमें पेट्स के रिलेटेड, वो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ही है। टॉप 3 में, ये मैं ख्याल टॉप 1 पे ही आता है शायद। टॉप 1 पे ही है, टॉप 1 पे चेक, नंबर 1 पे जो है इनका चैनल आता है जिसमें गोट, आप पेट्स एंड एनिमल्स कैटेगरी में आप बात करें पाकिस्तान में। और आपको मज़े की बात बताता चलूँ, ये अभी तक अपने चैनल पे इन्होंने अपना दीदार कराया नहीं है लोगों को, ऐसा है सुन भाई? जी जी बिल्कुल। हाँ। तो इसकी क्या वजह थी कि मतलब अब लोगों को भी नहीं बताया, पहली बार लोगों को हसन नरेजो साहब सामने दिखे, कि पता चला है लोगों के नरेजो गोट फार्म के जो चैनल के ओनर हैं वो दरअसल हसन साहब हैं। हसन साहब, एक बात तो ये हो गई कि आप अब तक खुद नहीं आए, उसके बावजूद भी इतना वायरल हो रही हैं वीडियोस और काफ़ी लोग इससे एजुकेट हो रहे हैं डिफरेंट। जी जी। और कैसा एक्सपीरियंस रहा? कोई प्लानिंग थी आपकी ख़ास कि यार मैं इतने जल्द हो जाऊंगा, इतने जल्द में जो है अपने सब्सक्राइबर अचीव कर लूँगा, या क्योंकि प्लानिंग खास थी, जस्ट ऐसे ही स्टार्ट किया था? असल में मेरा कोई ख़ास प्लान या मेरा ख़ुद फेम हासिल करने का शौक़ नहीं था, या मुझे ख़ुद कैमरे पे आने का शौक़ नहीं है इतना, या मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं इतना फेम हासिल करूँ या मुझे दुनिया जाने मुझे मेरे चेहरे से या मेरे काम से। मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान की जो ब्रीड्स हैं वो पूरी वर्ल्ड में प्रमोट हो, और जो पाकिस्तान के लोग हैं जो इन ब्रीड्स पे मेहनत कर रहे हैं उनको प्रमोशन मिले और वो आगे आएँ, जिससे उनका फ़ायदा होगा। उनका फ़ायदा होगा तो हमारी इंसानियत का फ़ायदा होगा। इसीलिए मेरा मकसद था, इसलिए मैं ख़ुद सामने इतना नहीं आता हूँ, बल्कि लोगों को सामने लाता हूँ जो लोग डिज़र्व करते हैं सामने आने के। तो मेरी कोशिश वही होती है, हर पाकिस्तान का वो मेहनत कश बंदा सामने आए, या जो डिज़र्व करता है, या जिसने एक्सक्लूसिव वर्क किया है किसी ब्रीड को बचाने में, या जो रेयर ब्रीड्स हमारी पाकिस्तान के अंदर जो ख़त्म हो रही हैं, तो नस्ल कशी जिसकी हो रही है उसको बचाने में मेरा किरदार है। और मैं इंशाल्लाह इसी तरह अपनी सर्विसेज देता रहूँगा पाकिस्तान की चीज़ों को आगे लाने में। देखिए आप, इनकी नीयत बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल साफ़ है कि इनको कोई फेम हासिल करने का कोई शौक़ नहीं है। अपने चैनल पे भी इनकी वीडियोस जो हैं वो आपने देखी होंगी, तो उस पर खुद भी नहीं आती। तो ऐसा एक होता है फेम के लिए, लोग पैसों के लिए करते हैं, लेकिन इनकी नीयत जो है इतनी साफ़ है कि दी लोगों को इनको फैसिलिटेट करें, और उस हिसाब से इनको कामयाबी मिली है। पहली वीडियो कब वायरल की हुई थी, कौन सी वायरल हुई थी, और कोई अंदाज़ा था कि वायरल होगी? यार नहीं, मुझे कोई इतना ख़ास अंदाज़ा तो नहीं था कि मेरी कोई वीडियो वायरल होगी। बस मेरा यही था कि लोगों तक सही प्लेटफॉर्म पर जो नॉलेज मुहैया हम कर रहे हैं वो सही लोगों तक पहुँचे, और उससे लोगों को कोई फ़ायदा हो, ताकि वीडियो वायरल होने का कोई ख़ास मकसद नहीं। अगर वीडियो वायरल होती भी थी तो उसमें कोई मेरा फ़ायदा नहीं होता था, उसमें आवाम का ही फ़ायदा होता है। जितने ज़्यादा लोग देखते थे उनको उतनी ज़्यादा नॉलेज आती थी, और इस मेरी वीडियोस बनाने का जो मकसद है वो मैं समझता हूँ तकरीबन मैं हासिल कर चुका हूँ कि लोगों के अंदर अब नॉलेज आ गई है। बिल्कुल बिल्कुल, काफ़ी लोगों से असल और नकल में फ़र्क पता लग गया लोगों को। तो काफ़ी लोग ये फ्रॉड्स वगैरह जो होते थे हमारे मुल्क के अंदर, या लोग फ्रॉड करते थे या 2 नंबरी करते थे, उन चीज़ों से लोग बच जाते हैं। और उसमें यही होता है कि अब हर कोई एक्सपर्ट बन गया है। अब आप देखेंगे पाकिस्तान में हर बंदा ब्रीड का या इस फील्ड के अंदर काफ़ी एक्सपर्ट बन गया है, वो खुद ही पहचान कर लेता है। अगर उनको कोई प्रॉब्लम भी होती है तो वो मेरी वीडियो लास्ट वाली वीडियो ओपन करके देख लेते हैं, उसमें उनको वो चीज़ नॉलेज मिल जाती है। मतलब काफ़ी गाइड मिलती है इनको, जो इनकी ऑडियंस है उनको इनकी वीडियोस के थ्रू, तो काफ़ी अच्छा काम करें। इनका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे भी इनका जो चैनल का है वो नाम आ रहा होगा, तो इनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। और इनसे अभी मज़ीद बात करते हैं हम, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेगा दोनों। मेरा चैनल भी अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया तो वो भी सब्सक्राइब करेगा, और हसन नरेजो का नरेजो गोट फार्म जो उनका चैनल है वो ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। अच्छा हसन, ऑडियंस की बात करते हैं, तो अभी ऑडियंस आपके पास ज़्यादातर कहाँ की है पाकिस्तान की बात? सर बेसिकली मेरे पास ऑडियंस जो है 65% इंडिया की है। 65% इंडिया की है। अच्छा जी, मतलब पाकिस्तान से भी ज़्यादा इंडिया की है? पाकिस्तान से भी ज़्यादा जो मेरे पास ऑडियंस है वो इंडिया की है। 65% इंडिया के लोग हैं मेरे पास। मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जो मेरी वीडियोस बड़ी दिलचस्पी से देखते हैं और मुझे इतना फॉलो करते हैं। और उसके बाद जो मेरे पास फॉलोइंग है वो मेरे पास है पाकिस्तान से 20%। तो 20% मेरे पास पाकिस्तान 85 आपकी इंडिया पाकिस्तान की है। 85% तो मैं पाकिस्तान के जो दोस्त हैं या शौकीन हैं वो उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जो मेरी वीडियोस इतनी दिलचस्पी से देखते हैं। शुक्रिया तो हम आपका करते हैं कि आप इतनी वीडियोस बना रहे हैं, लोगों को एजुकेट कर रहे हैं, और आपका जो मिशन है वो उसमें आप अचीवमेंट भी आपको मिल रही हैं। और आपको बताते चलूँ, इनको अभी लाइव स्टॉक एंड फिशरीज़ की जो डिपार्टमेंट है हमारा, मिनिस्ट्री ऑफ लाइव स्टॉक एंड फिशरी, उससे भी आपको काफ़ी अप्रिसिएशन मिली है। जी बिल्कुल। और अभी आपको जो है एम्बेसडर भी उन्होंने बनाया है,
तो मैं अभी रिसेंटली लाइफ स्टॉक एंड फिशरीज़ गवर्नमेंट ऑफ सिंध का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने मुझे अभी रिसेंटली एम्बेसडर भी बनाया है लाइफ स्टॉक एंड फिशरीज़ का अपने डिपार्टमेंट का। तो मैं उनका शुक्रिया अदा करूँगा। और उनके जो मिनिस्टर हैं अब्दुल बारी खान पिताफ़ी, जिन्होंने मुझे इस काबिल समझा, उन्होंने मुझे एम्बेसडर भी मुकर्रर किया है गवर्नमेंट ऑफ सिंध का लाइफ स्टॉक एंड फिशरीज़ डिपार्टमेंट का। तो हसन, थोड़ा सा मुझे भी ये जानने की थोड़ी सी वो है कि उन्होंने किस तरह कांटेक्ट किया, किस तरह आपको कहा कि भाई आप भी इसको, इस हमारी जो मिनिस्ट्री है इसमें आप अपना जो सर्विसेज दें, तो किस तरह उन्होंने अप्रोच किया आपको? सर लास्ट मंथ उन्होंने मुझे अप्रोच किया था और उन्होंने मुझे बस उनके थ्रू कॉल करवाई थी एज अ नॉर्मल पर्सन। उन्होंने ये इंट्रोडक्शन नहीं कराया कि वो मिनिस्टर मुझे कॉल कर रहे हैं जिससे मैं हाइप हो जाएगी या मैं क्यूरियस हो जाऊंगा, जब मैं समझूंगा यार मुझे मिनिस्टर ने कॉल किए तो मैं फ़ौरन उसके पास पहुंच जाऊं या फ़ौरन उनके पास पहुंच के या पूछूं कि मुझे जॉब दे रहे हैं, क्या दे रहे हैं। मेरा कोई ऐसा मकसद नहीं था, ना अभी भी मेरा कोई ऐसा ख़ास मकसद है कि मुझे वो जॉब दें या कोई ऐसी चीज़ दें। अल्लाह का शुक्र है, मैं जो लोगों के लिए सर्विसेज दे रहा हूँ उसी में मुझे अल्लाह अजर दे रहा है और इंशाल्लाह फ्यूचर में देगा। तो उन्होंने मुझे कॉल किसी नॉर्मल बंदे के थ्रू की और नॉर्मल बंदे ने मुझे ऐसे ही गाइड के तौर पे मुझसे सवाल जवाब पूछे और मुझे इस काबिल समझा। फिर उन्होंने मुझे बाद में बताया कि आपको मिनिस्टर ने रेकमेंड किया है एज ए एम्बेसडर लाइफ स्टॉक एंड फिशरीज़ का। फिर मेरी मिनिस्टर से भी बात हुई और माशाल्लाह काफ़ी उनके भी अच्छे व्यूज़ थे मेरे बारे में। तो फिर उन्होंने जब मुझे हायरिंग की और मुझे लास्ट मंथ हायर किया एज एम्बेसडर, तो उसके बाद जो मैंने पहला कदम उठाया था, सीधा मैंने वैक्सीन्स के ऊपर और डॉक्टर्स के ऊपर कदम उठाया था, जो कि हमारे सिंध के अंदर और पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल, जिनको समझते हैं कि कोई वैल्यू नहीं दी जाती या लोग समझते हैं डॉक्टर्स कभी आते ही नहीं हैं। और सिंध में काफ़ी ऐसी जगह हैं जहाँ डॉक्टर्स आज तक पहुँचे नहीं थे। जहाँ मैं पहुँचा था वहाँ डॉक्टर्स आज तक नहीं पहुँचे थे। तो सबसे पहले मेरी कोशिश यही थी और मैं लास्ट 10 डेज़ के अंदर मैंने सारे जो एरियाज़ थे सिंध के, जहाँ जहाँ मैं गया था, जहाँ नहीं भी मैं गया था वहाँ मैं गया हूँ और मैंने वहाँ पर डॉक्टर्स की टीम अपने साथ पूरी टीम्स लेके गया हूँ, डिप्टी डायरेक्टर उनके और जो वेटनरी ऑफिसर्स हैं सबको मैं लेके गया हूँ और एक एक ब्रीडर के पास मैं लेके गया हूँ। उनके पास फ्री वैक्सीनेशन करवाई है, उनको मेडिसिन दिलवाई है और जितने भी ब्रीडर्स मैंने रजिस्टर्ड करवाए हैं गवर्नमेंट ऑफ सिंध के डिपार्टमेंट के साथ, उनको आज तक फ्री वैक्सीनेशन मिल रही है और मेडिसिन मिल रही है। और रिसेंटली एक शो हुआ था सिंध लाइफ स्टॉक एक्सपो 2020। बिल्कुल, अभी रिसेंटली इन मिनिस्ट्री ऑफ लाइफ स्टॉक एंड फिशरीज से इन्होंने एक इवेंट करवाया था हैदराबाद के अंदर हट्टी बाईपास पे। उस पर भी इन्होंने काफ़ी अच्छी चीज़ें ऑर्गेनाइज़ की थी। मैं खुद विज़िट किया था, मैंने दोनों डेज़ विज़िट किए थे, सैटरडे संडे। उसमें दोनों दिन हम लोग गए थे और काफ़ी अच्छे से ऑर्गेनाइज हुए थे हर चीज़। मतलब कि जो एक सिंगल जो 4, 5 या 8, 10 भी जानवर लेकर आया हुआ था वो भी सेटिस्फाई था और जो अपना एक बड़ा हट लेकर आया हुआ था वो भी सेटिस्फाई था। तो हर हवाले से ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से हर चीज़ ऑर्गेनाइज थी और काफ़ी लोग सेटिस्फाई थे। उस बारे में आपका क्या कहते हैं, वो ओवरऑल आपका कैसा एक्सपीरियंस है उसको मैनेज करने का, उसको अरेंज करने का, हर चीज़ें? हमारे पास टाइम काफ़ी कम था क्योंकि मुझे मिनिस्टर ने बताया कि कुछ दिन है हमारे पास, हम एक एक्सपो की प्लानिंग कर रहे हैं। तो मैंने बोला बिल्कुल आप कर सकते हैं और इंशाल्लाह सारे जो ब्रीडर्स वगैरह हैं या जो चीज़ें हैं वो अरेंज हो जाएगी। तो हमने बड़ी काफ़ी अच्छी तरह उसको अरेंज किया और माशाल्लाह जो क्राउड का रिस्पांस था या जो ब्रीडर्स का रिस्पांस था वो काफ़ी ज़बरदस्त किस्म था। बड़े बड़े ब्रीडर्स आए थे, पूरे पाकिस्तान से आए थे और मैं समझता हूँ वो पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर ये ऐसा एक्सपो हुआ था कि आज तक ऐसा एक्सपो पाकिस्तान में कहीं भी नहीं हुआ। बाहर मुल्क में तो होते हैं लेकिन पाकिस्तान में इस लेवल का एक्सपो कहीं भी नहीं हुआ था। इसमें हर किस्म की फैसिलिटीज़ थी और पहली बार ऐसा एक्सपो हुआ था जिसमें फ्री ऑफ कॉस्ट एंट्री थी। जो विज़िटर्स भी थे उनके लिए भी फ्री ऑफ कॉस्ट एंट्री थी और जो ब्रीडर्स भी थे उनके लिए भी फ्री ऑफ कॉस्ट एंट्री थी और सब ब्रीडर्स को एप्रिसिएशन के सर्टिफिकेट्स दिए हमने, शील्ड्स दी और हर ब्रीडर को हमने प्राइज़ मनी भी दिया गवर्नमेंट ऑफ सिंध के तवस्सुल से। और हमारे मिनिस्टर जो हैं अब्दुल बारी खान पिताफ़ी, उनकी काफ़ी काविशें हैं इस एक्सपो को कामयाब बनाने की और आप जो ब्रीडर्स या जो विज़िटर्स आए, आप ही की बदौलत हमारा ये एक्सपो कामयाब हुआ और इंशाल्लाह फ्यूचर में आने वाले सालों के अंदर हम लोग मज़ीद इस तरह के एक्सपोज भी करते रहेंगे और जिसको मेडिसिन या वैक्सीनेशन नहीं पहुंच सकी है उस तक भी मैं खुद जाऊंगा और अपनी पूरी टीम लेके जाऊंगा, डॉक्टर्स की या हमारे जो डिप्टी डायरेक्टर्स होते हैं उनकी पूरी टीम मैं खुद उनके पास लेके जाऊंगा। और मैं चाहूँगा कि जहाँ जहाँ एरिया मुझे मिला हुआ है, पूरा सिंध मेरे अंडर में है, इंशाल्लाह पूरे सिंध को फ्री वैक्सीनेशन भी मैं करवा के दूंगा और मेडिसिन भी हर एक ब्रीडर तक पहुंचेगी। माशाल्लाह। देखिए आप अभी हसन, आपकी एज कितनी होगी? मेरी एज अभी 28 हुआ हूँ। 28।
28 की एज है इनकी और इनके काम देखो आप, तो मैं कहता 50 साल का बंदा इतनी एक्सपीरियंस के बावजूद नहीं कर पाता। हसन माशाल्लाह 28 ईयर्स की एज में इन्होंने माशाल्लाह इतनी चीज़ें, इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी इन्होंने संभाली हुई, अपनी जॉब भी मेंटेन कर रहे हैं और यहाँ पे अपनी सर्विसेज जो हैं वो भी अपनी मिनिस्ट्री को दे रहे हैं। तो कैसा होता है, किस तरह मैनेज करते हैं आप दोनों चीज़ें, क्या इनका टाइम मैनेजमेंट होती है आपकी? सर है तो काफ़ी मुश्किल, क्योंकि टाइम देना मैं एज कतर एयरवेज़ में भी हूँ सर्विस और मिनिस्ट्री का एम्बेसडर भी हूँ, तो काफ़ी चीज़ें मुश्किल होता है। और साथ साथ मेरी स्पोर्ट्स का भी काफ़ी शौक़ है, मुझे स्पोर्ट्स की भी एक्टिविटीज़ मेरी चलती रहती हैं, साथ साथ फुटबॉल, क्रिकेट और वॉलीबॉल, बास्केटबॉल वगैरह मैं रेगुलर खेलता हूँ और मेरी एक्टिविटीज़ भी चलती रहती हैं। और साथ में फिर ये जो दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं, एक साइड पे आप देख सकते हैं एविएशन की फील्ड बिल्कुल तीनों ही बल्कि अलग ही, एक एविएशन अलग, बिल्कुल लाइव स्टॉक अलग, स्पोर्ट्स अलग, तीनों जगह इन्होंने अपने तीनों के अंदर मैंने अपना एक नाम किया हुआ है, या एक मेरी इंटरफेरेंस है तीनों के साथ, या लिंक है मेरा तीनों के साथ, तो काफ़ी मुश्किल होता है चीज़ों को मैनेज करना, जिसकी वजह से मैं मेरा जो रेस्ट का टाइम है वो काफ़ी कम होता है। मैं हार्डली 4 to 5 आवर्स 24 आवर्स के अंदर सोता हूँ, समझ लीजिए 18 to 19 आवर्स का मेरा वर्क होता है और 4 to 5 आवर्स मैं रेस्ट करता हूँ। बाकी सारी इन चीज़ों में इन्वॉल्व होता हूँ और इंशाल्लाह मेरी कोशिश है कि इन तीनों चीज़ों में मैं आगे लाऊं, या हमारी जो आवाम है, जो हमारे लोग डिज़र्व करते हैं इन चीज़ों में आगे आने, मैं पहले उनको आगे लाऊंगा, क्योंकि उनको जब आगे लाऊंगा तो हमारे पाकिस्तान का नाम रोशन होगा। बिल्कुल बिल्कुल, हसन के लिए ज़रूर आप लोग दुआ करेगा, इनकी जितनी ये मेहनत कर रहा है, जितनी एफर्ट लगा रहे हैं, इसको भी जो है मज़ीद इसको सक्सेस मिले इन फॉर्म ऑफ डिफरेंट एप्रिसिएशन हो गई, जो इनकी कामयाबियाँ हैं वो मज़ीद इनको अचीव होते रहें, क्योंकि हम एक काम कर रहे हो उसमें हम लोग इतना इन्वॉल्व हो जाते हैं कि दूसरे काम नहीं कर पाते। लेकिन माशाल्लाह से ये एविएशन डिपार्टमेंट में कतर एयरवेज़ में काम कर रहा है, उसमें इनकी अच्छी इन्वॉल्वमेंट है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वहाँ पे भरपूर कर रहा है। फिर लाइफ स्टॉक में और स्पोर्ट्स, जाहिर सी बात जो चीज़ शौक होती है उसमें भी फिर इंसान टाइम निकाल लेता है। तो माशाल्लाह से अभी भी ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। तो हसन से चिट चैट होती रहेगी। अभी हसन से कुछ पूछते हैं, हसन यूट्यूब से क्या कुछ अर्निंग आ रही है, कितना क्या हिसाब है? कुछ यूट्यूब से तो अर्निंग वगैरह आ रही है माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, काफ़ी अच्छी अर्निंग है यूट्यूब से। लेकिन अभी रिसेंटली जो यूट्यूब का रुझान है वो लोगों में काफ़ी कम है, क्योंकि आप देख सकते हैं बाकी सोशल नेटवर्क्स भी ज़्यादा हैं, तो उस वजह से फेसबुक हो गया या उस चीज़ों पर लोगों का भी ज़्यादा तवज्जो है बनिस्बत यूट्यूब का। पहले व्यूज़ अगर जैसे आपकी व्यूज़ मिलियन में व्यूज़ गए हैं, मतलब फेसबुक पे इतनी रीच नहीं है, नहीं आती, लेकिन यूट्यूब की ज़्यादा रीच है। जी। अब आप मेरे ख्याल में आप ये कहना चाह रहे हैं कि शायद अभी कुछ अरसे में इसकी थोड़ी सी कम आया है और फेसबुक थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर हो गया है, यूट्यूब थोड़ी सी व्यूज़ के मामले में पीछे आ गया है। जी, असल में मेन चीज़ ये है कि पहले जब चीज़ें ये थी तब कंटेंट क्रिएटर्स कम थे और लोग इस चीज़ में कम थे। अब माशाल्लाह से अवेयरनेस थोड़ी ज़्यादा हो गई है। जी हाँ, अब हर बंदा इस पे यूट्यूब की तरफ आ रहा है। बिल्कुल। हाँ, अब लोगों में एक चीज़, हमारी एक पाकिस्तान की लोगों की यही एक चीज़ होती है कि जो डिपार्टमेंट या जो चीज़ में वो देखते हैं कि कोई चीज़ प्रोसीड कर रही है या आगे की तरफ जा रही है, तो हम लोग सारे उसी तरफ ही फॉलो करते हैं और उस चीज़ के पीछे लग जाते हैं, लेकिन फिर उसका जो एंड रिज़ल्ट होता है या जो आउटकम होता है वो चीज़ थोड़ी स्लो हो जाती है। ऐसा ही है। तो हर चीज़ में आपको फॉलो नहीं करना चाहिए कि कोई भी जा रहा है तो उसमें क्रिएट करें। माशाल्लाह हसन ने स्टार्ट किया था, एक उसका छोटा सा विजन था कि मैं स्टार्ट करूँगा, लोगों को एजुकेट करूँगा। माशाल्लाह से वो जब एंटर हुआ तो उसको काफ़ी सारे रास्ते खुद ब खुद ही क्रिएट होते गए। मैं भी एक सोशल साइट पे इनकी रैंकिंग भी चेक कर रहा था इनकी पेज की, तो पाकिस्तान में इनके तकरीबन ओवरऑल जो कैटेगरीज है मैं इसमें चेक कर रहा था, तुम्हारी तकरीबन 300, 350, 327 से 325 नंबर पर आ रही है। वो शायद मैं नहीं थी, लेकिन मैंने मैंने नहीं चेक किया। हसन अभी भी जितनी इसी मेरी डिस्कशन हुई है, जितना मैं इसको जानता हूँ, अभी भी ये फुल अवेयर नहीं है यूट्यूब के बारे में। ये अपने काम भरपूर कर रहा है, लेकिन काफ़ी सारी चीज़ें मैंने इसको थोड़ी सी एजुकेट की थी। अभी मैं इसको थोड़ा सिखाऊंगा फ्यूचर्स को, अगर ये यूटिलाइज़ करोगे ना तो मज़ीद तुम जो मज़ीद व्यूज़ तुम्हारी जिसमें वीडियोस में कम है उसमें आपको अचीव कर सकते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी हसन से तबाही मचाई हुई है माशाल्लाह से, ज़बरदस्त। इनके लिए दुआ ज़रूर करेगा। अच्छा, मैक्सिमम अमाउंट कितनी अर्न की है, कुछ हमारे व्यूअर्स को बताना चाहेंगे? मैक्सिमम अमाउंट इसमें जो यूट्यूब से जनरेट हुआ था वो 2 लाख के अराउंड हुआ था। फर्स्ट जो मेरी पेमेंट आई थी उसमें 2 लाख के करीब यूट्यूब ने मुझे पे किया था। फर्स्ट हाँ, जो मेरी पर मंथ इन्होंने 2 लाख उठाए मैक्सिमम जो इन्होंने उठाए। बाकी रेगुलर अमाउंट, बाकी रेगुलर वो फ्लक्चुएट करती है, आपकी डिपेंड करती है व्यूज़ के हिसाब से। 20,000 से लेके 50,000 के अराउंड ये पर मंथ आपको यूट्यूब पे करता है।
अच्छा हसन, आप कुछ हमारी ऑडियंस को या आपका कुछ माइंड में कुछ होगा जो कुछ मैसेज हमारी ऑडियंस को देना चाहते हो? मैं मैसेज यही दूंगा आप लोगों को कि जिस फील्ड में आप लोग महारत रखते हैं या जिस फील्ड को आपकी पहचान बनाना चाहते हैं उसी फील्ड पे वर्क करें, ना कि किसी को देखकर दूसरी फील्ड की तरफ आप लोग जाएं और फिर उसमें आप लोग डिसहार्ट हों या आप लोग नहीं सक्सीड कर सकें। तो इससे बेहतर मेरा मशवरा हमारी क्राउड को यही है कि जिस फील्ड में आप लोग अच्छी परफॉर्म कर सकते हैं, हाँ बिल्कुल, तो उसी फील्ड में आप लोग जाएं ताकि इंशाल्लाह आपको बाकी कंटेंट जो अपना है वो एक ही रखें या मिशन अपना एक ही रखें, उसको कहीं डाइवर्ट ना हो किसी की बातों में या किसी की सक्सेस देखकर। एक ही चीज़ पे आप वर्क करेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर आपको कामयाबी होगी। हसन साहब को यही कहने का मकसद है कि किसी को लोगों को देख के अपनी राह मत चुनें, अपनी राह खुद ही स्टार्ट करें जैसे हसन ने स्टार्ट किया था, और वही मैसेज ये अपनी ऑडियंस को देना चाह रहे हैं कि उसी को फॉलो करें और इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। तो हसन का हम लोग यहाँ पे शुक्रिया करते हैं, इन्होंने अपना कीमती वक्त दिया और हमें इतनी इनकी जो आपको मैंने मसरूफियात बताई एविएशन से रिलेटेड, मिनिस्ट्री से रिलेटेड, फिर स्पोर्ट, इन्होंने हमें टाइम दिया, हम इनका इंटरव्यू कर पाए, तो इनका बहुत बहुत शुक्रिया हसन भाई आपका कि आपने हमें टाइम दिया। मैं आपका भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और मैं एंड में आप सब दोस्तों को एक रिक्वेस्ट करूँगा कि राहील नागरा के जो चैनल हैं भाई के, बड़े अच्छे भाई हैं और इंशाल्लाह काफ़ी अच्छे हार्ड वर्किंग हैं, ये काफ़ी वर्क हार्ड कर रहे हैं, लेकिन इनको उस तरह की लोगों का रिस्पांस नहीं मिल रहा। तो मेरी खुद एक दिली रिक्वेस्ट है आप सब दोस्तों से या जो हमारी क्राउड है पूरी दुनिया से, आप लोग कहीं से भी देख रहे हैं तो इनके चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और फॉलो करें। इंशाल्लाह आपको मज़ीद दिलचस्प वीडियोस राहील भाई दिखाएंगे और इंशाल्लाह ये भी एक हमारे बड़े अच्छे टैलेंटेड नौजवान हैं जो कि पाकिस्तान के फ्यूचर को बेहतर बनाने की कोशिश में निकल पड़े हैं और इंशाल्लाह आप लोग का साथ होगा तो ये भी इंशाल्लाह उभर के सामने आएंगे। थैंक यू सो मच गाइस, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी वीडियोस काफ़ी लंबी हो गई नॉर्मल वीडियो से, लेकिन उम्मीद है कि आप लोग की आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और हसन नरेजो का नागरा गोट फार्म जो नरेजो गोट फार्म हसन मिक्स हो जाता है समटाइम, नरेजो नागरा दोनों सेम है। बहुत दफ़ा हसन, मैं आपको लास्ट में एक बात बताते चलूँ, बहुत सारे लोग ही मुझे समझते हैं कि मैं हसन नरेजो हूँ, क्योंकि जो जिनकी आपने वीडियोज़ बनाई है तो मेरे लिए तो हसन नारेजो हर आवाम है, जो मेरे व्यूअर्स हैं या फॉलोअर्स हैं वो मेरे लिए हर कोई हसन नारेजो, मैं तो चाहता हूँ हर लोग काफ़ी रिजेम्बलेंस करते हैं कि हम दोनों की शक्ल काफ़ी मिलती है और हाइट भी हम लोग की माशाल्लाह से लंबी है। तो बहुत सारे लोग, जब मैं वीडियोस बना रहा था तो मैंने भी कुछ, मेरे 2 चैनल है बेसिकली, एक राहील नागरा के नाम से, एक नागरा फार्म के नाम से, तो वहाँ पे भी जब मैं गोट से रिलेटेड वीडियोस बनाया था तो बहुत सारे लोग मुझे समझ रहे हैं कि मैं हसन नरेजो हूँ, क्योंकि वही उस वजह से। तो मुझे अगर आप हसन नरेजो समझे तो अच्छी बात है, सब्सक्राइबर मेरे बढ़ाइएगा, लेकिन चैनल मेरा नागरा फार्म है और राहील नागरा के नाम से हसन का जो चैनल है वो नरेजो गोट फार्म है। तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेगा, दोनों के चैनल को, और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।